अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह हय्या अलस्सलाह حَيَّ عَلَى الصَّلَاةِ حَيَّ عَلَى الْفَلَاحِ حَيَّ عَلَى الْفَلَاحِ अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم
غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رمضان اپنی بے شمار برکتیں لے کر آتا ہے, اور جو لوگ اس کی حقیقت کو سمجھتے ہیں وہ اس سے فیض بھی پاتے ہیں. بہت سے لوگوں کے مجھے خطوط آئے اور آ رہے ہیں کہ ہمیں ان دنوں میں فرائض باتوں میں بہتر رنگ میں ادائیگی کے ساتھ ساتھ نوافل کی ادائیگی کی بھی توفیق ملی. قرآن کریم اور حدیث کے درس سننے کی بھی توفیق ملی. نماز تراویح کی ادائیگی کی بھی توفیق ملی, اور پھر تہجد کی بھی توفیق ملی. اسی طرح قرآن کریم کا دور مکمل کرنے کی بھی توفیق ملی. لکھنے والے یہ بھی لکھتے ہیں کہ عجیب کیفیت اور حالت تھی ان دنوں میں, اور ان دنوں میں روحانی طور پر لطف اٹھانے کی جو توفیق ملی, دعاؤں کی قبولیت کی اور قبولیت اور اللہ تعالیٰ کی اللہ تعالیٰ کے فضلوں کو حاصل کرنے اور روحانی طور پر لطف اٹھانے کی جو توفیق ملی ہے, رمضان میں جن برکتوں کو سمیٹنے کی ہمیں توفیق ملی ہے, اللہ تعالیٰ کی ہستی پر یقین کی جو توفیق ملی ہے, اللہ تعالیٰ نے محض اور محض اپنے فضل سے, نہ کہ ہماری کسی خوبی کی وجہ سے, یہ نظارے دکھائے اور یہ حالت پیدا کی. اب لکھتے ہیں اس کے لیے دعا کریں کہ یہ حالت ہمیشہ قائم رہے. جن روحانی لذتوں سے اللہ تعالیٰ نے ہمیں فیض یاب فرمایا ہے, ہماری کسی لاپرواہی, کمزوری اور ہماری کسی لغزش اور ہمارے کسی تکبر اور ہماری کسی ناپسندیدہ حرکت حقوق اللہ اور حقوق العباد کی ادائیگی نہ کرنے کی وجہ سے ہم نے ان دنوں میں جو کچھ پایا ہے اس کے فیض سے بے فیض ہونے والے نہ بن جائیں. ان سب برکات کو اور اللہ تعالیٰ کے فضلوں کو جو ہمیں اس مہینے میں ملیں ضائع کرنے والے نہ ہو جائیں. کہتے ہیں کہ اللہ کرے ہمیں یہ ساری برکات ہمیشہ حاصل ہوتی رہیں. اللہ تعالیٰ کرے, جیسی خواہش کا اظہار کرتے ہیں جنہوں نے حقیقت میں رمضان کے فیض سے فیض یاب ہونے کی کوشش کی ہے, اگر ان میں کوئی کمیاں اور کمزوریاں بھی رہ گئی تھیں تو اللہ تعالیٰ محض اور محض اپنے فضل اور درگزر فرماتے اپنا فضل اور درگزر فرماتے ہوئے ان کوششوں کو بھی نواز دے جو وہ کرتے رہے, اور اس انعام کو ہمیشہ جاری رکھے جو وہ رمضان میں کسی بھی صورت میں اپنی رحمت اور مغفرت کی وجہ سے کرتا رہا. جنہوں نے اعلیٰ معیار حاصل کیے ان کے معیاروں کو بھی بڑھاتا چلا جائے, اور جو معمولی کوشش کرتے رہے ان کی کوششوں کو بھی نوازتے ہوئے ان کے قدم بہتری کی طرف مستقل بڑھاتا رہے.
लेकिन हर शख्स को खुद भी अपने लिए दुआ करनी चाहिए कि आप हमारे कदम और इस पीछे ना हटें बल्कि आगे बढ़ते रहें, और कोशिश भी करनी चाहिए कि जहाँ तक हुकूकुल्ला और हुकूकुल इबाद की अदायगी में पहुँचे हैं उनसे कभी कदम कभी पीछे ना हटें और पीछे की तरफ हम फिसलने ना शुरू हो जाएं कहीं, और ना सिर्फ वहाँ कदम जमाने की कोशिश करें बल्कि अल्लाह ताला की से तौफीक मांगते हुए आगे बढ़ते चले जाने की अपनी अपनी इस्तेदादों के मुताबिक कोशिश भी करें और दुआ भी मांगें। अल्लाह ताला हमें इसकी तौफीक अता करता रहे। अल्लाह ताला ने मुख्तलिफ तरीक़ों से बंदों को जो दुआ की तरफ तवज्जो दिलाई है और ये कहा है कि मैं तुम्हारे करीब आ जाता हूँ, इसमें सिर्फ रमज़ान के महीने का ही ज़िक्र नहीं फरमाया बल्कि फरमाया कि जो भी बेचैन हो और बेकरार होकर मेरी तरफ दुआ करते हुए आता है मैं उसकी दुआ सुनता हूँ। चुनाचे अल्लाह ताला फरमाता है अम्मन युजीबुल मुस्तर्रा इज़ा दाहु व यक्षिफ उस्सुवा, वो कौन है जो बेकरार की दुआ सुनता है जब वो उसे पुकारता है और तकलीफ़ दूर कर देता है। अल्लाह ताला फरमाता है आगे कि इलाहुन माअल्ला, क्या अल्लाह के सिवा कोई और भी मौजूद है जो सब कुछ कर सकता है, यानी कि सिर्फ अल्लाह ताला ही है जो मुस्तर की दुआ सुनता है, उसकी तकलीफ़ों को दूर करता है जब उसको एक शख्स इस तरह की हालत में पुकारे। हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने एक जगह इस आयत के हवाले से फरमाया कि खुदा ताला ने कुरान शरीफ में एक जगह पर अपनी शिनाख्त की ये अलामत ठहराई है कि तुम्हारा खुदा वो खुदा है जो बेकरारों की दुआ सुनता है। फिर एक जगह अल्लाह ताला फरमाता है उद्उनी अस्तजिब लकुम, कि तुम मुझे पुकारो मैं तुम्हारी दुआ सुनूंगा। बस जो कुछ रूहानी फैज़ उठाया जो अल्लाह ताला के करीब हुए हम कबूलियत दुआ के भी नज़ारे देखे वो हमेशा का साथ बन सकते हैं अगर हमारी कमज़ोरियों के बावजूद अल्लाह ताला ने हमें रमज़ान में कबूलियत दुआ और अपने कुर्ब के नज़ारे दिखाए। तो ये इस बात का एहसास दिलाने के लिए हैं कि हमें इस तरह तवज्जो दिलाने के लिए और ये इस तरह तवज्जो दिलाने के लिए हैं कि मैंने जो कुर्ब तुम्हें अदा किया है उसे मुस्तकिल कायम रखने की कोशिश करना, अल्लाह ताला पर कोई पाबंदी नहीं है कि वो सिर्फ रमज़ान के महीने में ही करीब आएगा या कोई शख्स कोई अमल करे या ना करे उसने ज़रूर रमज़ान के महीने में ही उसको पता करना है। ये महीना तो उसने या ये दिन उसने जो ख़ास किए हैं ये तवज्जो दिलाने के लिए हैं।
ताकि इंसान की जो एक मजमूई हालत जब जमाती तौर पर इस तरह तवज्जो होती है तो कमज़ोर भी इस तरह तवज्जो करते हैं, वरना उसका ये ऐलान हर वक्त के लिए है कि इन्हीं करीब, कि मैं तो तुम्हारे हर वक्त करीब हूँ, बस आओ और मेरे कुर्ब से फैज़ उठाते रहो। रमज़ान में क्योंकि तुम जमाती रंग और एक कोशिश के साथ मेरे करीब आने और मुझसे मांगने की कोशिश करते हो, इसलिए मैं अपने ख़ास एहसान के तहत अपनी बरकात में इजाफा कर देता हूँ, वरना दुआओं की तरफ तो जो दिलाते हुए और अल्लाह ताला की कुर्बत के हसूल कदरिया बताते हुए आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हमारा रब रात के दरमियानी हिस्से में बंदे के सबसे ज़्यादा करीब होता है। फरमाया बस अगर तुमसे हो सके, अगर तुमसे हो सके तो इस घड़ी तुम अल्लाह का ज़िक्र करने वालों में से बन जाओ, या अगर बन सको तो ज़रूर बनो। बस रमज़ान के दिनों में बहुत से लोगों को नफल पढ़ने की जो आदत पड़ी है, अगर इसमें बाकायदगी इख्तियार करने की कोशिश करें और इसके लिए दुआ भी करें और रात को पुख्ता इरादा करके सोएं, तो अल्लाह ताला की इस कुर्बत से हमेशा फ़ायदा उठा सकते हैं। और जब अल्लाह ताला का कुर्ब हो तो इंसान अल्लाह ताला की पनाह में और उसके हिसार में होता है, और ये कुर्ब रात की दुआओं के साथ दिन के वक्त भी अल्लाह ताला के ज़िक्र और इबादत से भी हासिल होता है। आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़िक्र इलाही की तरफ तवज्जो दिलाते हुए बड़े तंबीह वाले अल्फाज में फरमाया कि ज़िक्र इलाही करने वाले और ज़िक्र इलाही ना करने वाले की मिसाल ज़िंदा और मुर्दा की इसी तरह है। बस ये ज़िंदगी के समान तो अल्लाह ताला ने हमारे लिए सारा साल ही रखे हैं, कुर्बत के समान तो सारा साल के लिए रखे हैं, कबूलियत दुआ के समान तो हर वक्त के लिए मुहैया फरमाए हैं, सिर्फ़ चंद दिनों तक अपने आप को महदूद करके बाकी दिनों में खुदा ताला की बात की तरफ तवज्जो न देना इंसान को मुर्दा कर देता है। अगर हमने हकीकी ज़िंदगी हासिल करनी है साल के, तो फिर साल के बाकी 11 महीनों में भी खुदा ताला को याद रखना ज़रूरी है। आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो एक जगह ताकीदन अल्लाह ताला के ज़िक्र और उसे याद रख करने का हुक्म फरमाया है। चुनांचे एक रिवायत में आता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं तुम्हें हुक्म देता हूँ कि अल्लाह को ज़्यादा याद करो और ज़िक्र की मिसाल ऐसी समझो कि जैसे किसी आदमी का उसके दुश्मन नहायत तेज़ी के साथ पीछा कर रहे हों, यहाँ तक कि उस आदमी ने भाग कर एक मज़बूत किले में पनाह ली और दुश्मन के हाथ लगने से बच गया। फरमाया कि इसी तरह बंदा शैतान से निजात नहीं पा सकता मगर अल्लाह की याद के सहारे। बस अल्लाह ताला ने अपने हिसार में सिर्फ ख़ास दिनों में ही नहीं रखा, बल्कि इन्हीं करीब का उसका ऐलान हर वक्त और हर जगह है। उसकी मज़बूत पनाहगाहें हर जगह मौजूद हैं और हर वक्त मौजूद हैं, और हर वक्त मोमिन को पनाह देने के लिए
उनके दरवाज़े खुलें और शैतान को रोकने और अल्लाह ताला के बंदों को शैतान से बचाने के लिए हर वक्त अल्लाह ताला के मुस्तहिद हिफाजत करने वाले मुहाफिज उन जगहों पर खड़े हैं। अगर इंसान ही अपनी बेअकली से काम लेते हुए अपने दुश्मन से बचने के लिए अल्लाह ताला की पनाहगाह की तरफ दौड़ने के बजाय ख़तरनाक रास्तों की तरफ चलना शुरू कर दे तो फिर ये इंसान का अपना कसूर है और उसकी बेवकूफ़ी की कम अकली की इंतहा है। बस रमज़ान में जिस महफूज हिसार में आने और जिस मज़बूत किले में आने की कोशिश की है और पनाह ली है, हमारा काम ये है कि अब इस पनाह में रहने के लिए तमाम एहतियातों को इस्तेमाल करें। यह ना हो कि हमारी किसी बेहतियाती की वजह से लापरवाही की वजह से हम किले से बाहर निकलकर अपने बदतरीन दुश्मन के हाथ लग जाएं। बस दुआओं और नेकियों के बजा लाने की तरफ ख़ास तवज्जो देने की हर एक को हर वक्त ज़रूरत है ताकि हम हर वक्त अल्लाह ताला की दी हुई पनाहगाह में रहें। दुआओं और ज़िक्र इलाही पर ज़ोर दें। हमारी दुआओं की क्या कैफियत होनी चाहिए और किस तरह हमें दुआएं करनी चाहिए, इस बारे में एक जगह हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि याद रखो, खुदा ताला बड़ा बेनियाज है, जब तक कसरत से और बार बार, कसरत से बहुत ज़्यादा और बार बार इज़्तिराब से दुआ नहीं की जाती। कसरत भी ज़रूरी है और इज़्तिराब भी ज़रूरी है। वो दुआ नहीं की जाती, वो परवाह नहीं करता। देखो, फरमाया देखो, किसी की बीवी या बच्चा बीमार हो या किसी पर सख्त मुकदमा आ जावे तो इन बातों के वास्ते उसको कैसा इज़्तिराब होता है। बस दुआ में भी जब तक सच्ची तड़प और हालत इज़्तिराब पैदा ना हो तब तक वो बिल्कुल बेअसर और बेहुदा काम। कबूलियत के वास्ते इज़्तिराब शर्त है। फरमाया कि कबूलियत के वास्ते शर्त जो है ज़रूरी वो इज़्तिराब, बेचैनी और बेकरारी होनी चाहिए। इंसान को दुआ करे सिर्फ मुंह से अल्फाज अदा करके नहीं, सती तौर पर नहीं, बल्कि एक बेकरारी हो और एक बेचैनी हो दुआ के वक्त। फिर फरमाया आपने कबूलियत दुआ के लिए ये भी शेष शर्त भी आपने बयान फरमाई कि जिसके वास्ते इंसान दुआ करता हो उसके लिए दिल में दर्द हो। इंसान अपने लिए दुआ करता है और बड़े दर्द से करता है, इसी तरह जिस तरह के हज़रत मसीह अलैहि सलाम ने फरमाया कि अपने करीबियों बीवी बच्चों के लिए भी उनकी तकलीफ़ के वक्त बड़े दर्द से दुआ करता है। लेकिन हमारा काम है, ये भी है एक मोमिन का काम, कि अपने इस ज़ाती दायरे से बाहर निकलकर जमात के लिए भी बहुत दुआ करें, मुस्लिम उम्मा के लिए भी बहुत दुआ करें, अपने अपने मुल्कों के लिए भी दुआ करें। दुनिया पर जो भयानक खतरात मंडला रहे हैं उनके दूर होने के लिए भी दुआ करें और इस तरह दुआ करें जो दिल में दर्द के साथ उठे। सिर्फ सती दुआएं ना हो। हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने एक मौके पर फरमाया कि मेरा तो ये मज़हब है कि दुआ में दुश्मनों को भी बाहर न रखे। जिस कदर फरमाया जिस कदर दुआ वसी होगी
उसी कदर दुआ करने वाले को फ़ायदा होगा, और दुआ में जिस कदर बुखल करेगा, कंजूसी करोगे, कमी करोगे, उसी कदर अल्लाह ताला के कुर्ब से दूर होता जाएगा। बस अल्लाह ताला का कुर्ब हासिल करने का ये भी ज़रिया है कि सिर्फ अपनी ज़ात तक ही दुआओं में इंसान महदूद न रहे बल्कि अपनी दुआओं को वसी करे। और आजकल का मुआशरा और दुनिया आपस में इस कदर करीब है कि दूसरों के लिए दुआ से इंसान अपनी ज़ात को ही फ़ायदा पहुँचा रहा होता है, यानी अलावा उसके जो एक सवाब है अल्लाह ताला की तरफ से फ़ायदा पहुँच रहा है, ज़ाहरी दुनियावी फ़ायदे भी पहुँचते हैं क्योंकि हर एक का दूसरे पर असर हो रहा है ज़ाहरी तौर पर। बस पहले तो अपनी दुआओं में, यानी मुस्तकिल दुआओं में जमात के लिए जमात को भी शामिल करें, और ये हर अहमदी का फ़र्ज़ है कि उसको जमात के लिए मजमूई तौर पर जमात को अपनी दुआओं में शामिल करना चाहिए। पाकिस्तान में जमात के हालात का हर एक को इल्म है, आए दिन कोई ना कोई मुकदमा या किसी भी तरीक़े से तंग करने की कार्रवाई बाज़ हुकूमती करिंदों की तरफ से या मौलवियों की तरफ से होती रहती हैं। अल्लाह ताला इनके शर से हर पाकिस्तानी अहमदी को बचा के रखे। इसी तरह मुल्क के जो सियासी हालात हैं उनमें हुकूमत भी अपनी तरफ से तवज्जो हटाने के लिए बाज़ कमज़ोरों को या अकलियतों को बाज़ और ज़रियों से, मुख्तलिफ ग्रोहों के ज़रियों से या मुख्तलिफ लोगों के ज़रियों से या हमलों के ज़रियों से नुकसान पहुँचाने की कोशिश कर सकती है, और फिर उसके बाद खुद ही ऐसी हरकतें करवा कर फिर लॉ एंड ऑर्डर कायम करने के नाम पर मज़ीद ऐसे कानून बनाते हैं ये लोग ताकि अपनी मर्ज़ी के कानून चला सकें और अपनी हुकूमत या कुर्सी को मजबूत कर सकें। इस बात की ये बहरहाल खबरें आजकल वहाँ भी मीडिया में निकल रही हैं, इसकी क्या हकीकत है ये तो अल्लाह तो बेहतर जानता है, लेकिन ऐसे मकर ये सियासी हुकूमतें माजी में करती रही हैं। इसलिए दुआओं की ख़ास ज़रूरत है। पाकिस्तानी अहमदियों को जो वहाँ रहने वाले हैं अपने लिए ख़ास दुआ करनी चाहिए। पहले ही मैं कई दफ़ा कह चुका हूँ कि दुआओं में जो एक जोश होना चाहिए वो नहीं है, इसलिए इस तरह तवज्जो दें। जहाँ तक दुआओं के अलावा किसी कोशिश का सवाल है, हमने ना तो पहले कानून हाथ में लिया और बदले लिए और ना आइंदा लेंगे, लेकिन दुआ का हथियार है जो हम हमेशा इस्तेमाल करते हैं, और अल्लाह ताला हमेशा इन लोगों की जो मंसूबा बंदियां हैं जमात को ख़त्म करने की उनसे हमेशा बचाता रहता है। अल्लाह ताला इंशाल्लाह आइंदा भी बचाएगा, ना सिर्फ बचाएगा बल्कि इंशाल्लाह ताला जमात तरक्की की मनाज़र की तरफ भी पहले से ज़्यादा तेज़ी से कदम बढ़ाएगी। इसी तरह अलजज़ायर में जमात के ख़िलाफ़ एक बाकायदा मनसूबाबंदी के तहत कार्रवाई हो रही है,
लेकिन इक्का दुक्का के अलावा तमाम अहमदी मजबूती से अपने ईमान पर कायम है। और मुझे लिखते हैं कि आप फिक्र ना करें, हम हर किस्म की कुर्बानी देने के लिए तैयार हैं। बल्कि एक ने यह भी लिखा कि अब कहते हैं नई जमात है, ठीक है, हम जमात तो हैं, गुज़श्ता 10 साल से कायम हुई जमात है, लेकिन कुर्बानियाँ देने का जो हमारा तारीख़ है वो बहुत पुरानी है। इसलिए जब हम पहले कुर्बानियाँ देते रहे हैं तो अब जबकि हमने हक पा लिया है, ये किस तरह हो सकता है कि हम कुर्बानियाँ दें। हुकूमत को वहाँ समझ नहीं आ रही कि ये कैसे लोग हैं जो ना तो किसी किस्म का सख्त रद्दअमल दिखा रहे हैं और ना अपने ईमान से फिरते हैं। औरतें मर्द सब सजाएं कबूल करने को तैयार हैं लेकिन अपने ईमान से हटने के लिए तैयार नहीं। ये सब इस वजह से है कि अहमदी के पास दुआ का हथियार है और अल्लाह ताला के फ़र्ज़ों पर यकीन है। इस बात पर यकीन रखते हैं ये इम्तिहान का दौर एक दिन ख़त्म हो जाएगा और अल्लाह ताला ज़रूर हमारी दुआएं सुनेगा। हम तो उस खुदा के आगे झुकने वाले हैं जो सब ताकतों का मालिक है, जो मज़बूत सहारा है, जिसके साथ जब कोई चिमट जाए तो वो उसका मज़बूत सहारा बन जाता है, उसकी पनाह बन जाता है। हमारा खुदा सब बादशाहों और हुकूमतों से ऊंची शान वाला है, वो समद है। ये दुनियादार हुकूमतें और ताकतें उसके सामने एक हकीर चूंटी से के बराबर भी नहीं है। बस जब हमारा खुदा इस शान वाला है तो फिर हमें खौफ की ज़रूरत नहीं। हाँ, इम्तिहान आता है, बाज़ कुर्बानियाँ देनी पड़ती हैं, लेकिन आखिर फतह भी फिर उसी की है जिसके साथ खुदा ताला हो। और जमात अहमदिया की तारीख बताती है कि अल्लाह ताला ने हर मौके पर जमात को अपनी पनाह में लिया और दुश्मन नाकाम व नामुराद ही हुआ है। बस अगर ज़रूरत है तो इस बात की कि हम अल्लाह ताला के मजबूत किले में पनाह लेने के लिए अपनी दुआओं और ज़िक्र को ना सिर्फ कायम रखें बल्कि बढ़ाएं। पाकिस्तान में भी जैसे कि मैंने पहले भी कहा कि हर अहमदी का काम है कि दुआओं की तरफ तवज्जो दे। जो समझते हैं कि उनको बराह रास्त कोई ख़तरा नहीं है और इस बात ने उन्हें दुआओं में सुस्त कर दिया, दुआओं की तरफ पूरी तवज्जो नहीं है, वो भी याद रखें कि उन पर भी इम्तिहान और इब्तला का दौर आ सकता है और अपने ईमान को बचाने के लिए उन्हें भी अल्लाह ताला की पनाह में ही आना पड़ेगा अगर ईमान बचाना है। इसलिए इससे पहले कि ऐसी हालत हो दुआओं की तरफ तवज्जो करें। और जब जैसा कि मैंने कहा ये दुआओं की कबूलियत के लिए कि अगर इस वक्त किसी को बज़ाहिर दुनियावी आसानियाँ भी हैं तब भी एक दर्द के साथ जो अहमदी भाई मुश्किल और परेशानियों में गिरफ़्तार हैं उनके लिए दुआ करें। अल्लाह ताला उनकी जमाती परेशानियां भी दूर फरमाए और ज़ाती परेशानियां भी दूर फरमाए। दूसरों के लिए दुआ करने से दुआ करने वाले की अपनी परेशानियां भी दूर होती हैं
जैसा कि पहले जिक्र हो चुका है, जो बाहर के ममालिक में, यूरोप में और तरक्की याफ्ता ममालिक में रहते हैं, वो भी अपने आप को महफूज ना समझें। अब जो इस्लाम के ख़िलाफ़ इन मगरबी और तरक्की याफ्ता ममालिक में एक रौ उठी है, उससे अहमदी मुतासर होंगे। बेशक हम कहते रहें कि हम वो नहीं जो दूसरे बाज़ मुसलमान अमल कर रहे हैं, हम तो पूरा मन इस्लाम और प्यार और मोहब्बत करने वाले इस्लाम की तालीम पर अमल करने वाले हैं। हर एक को तो भी पता नहीं कि हम क्या हैं और क्या हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम की बेइज्जत का मकसद है। या तो हमने हर एक तक पैगाम पहुँचा दिया हो, और क्या हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम का मिशन है। कार्रवाई करने वाला तो अंधा होकर कार्रवाई कर जाता है, और ऐसे वाक़यात यहाँ भी होते रहते हैं, हो रहे हैं, होने शुरू हो गए हैं। जो इस्लाम मुखालिफ और कौम परस्त लोग मुसलमानों के ख़िलाफ़ भी कार्रवाइयाँ कर रहे हैं और दूसरी कौमों के ख़िलाफ़ भी कार्रवाइयाँ कर रहे हैं नुकसान पहुँचाने के लिए। बल्कि एक अहमदी ने लिखा कि मेरा मालिक मेरे काम से बड़ा खुश था और बड़ी तारीफ़ें किया करता था, इसी तरह अख्लाक से भी बड़ा मुतासर था, लेकिन कुछ अरसे से उसका रवैया बदल गया। बल्कि मुसलमानों के ख़िलाफ़ होने की वजह से मेरे भी ख़िलाफ़ हो गया, और इस वजह से वो मुझे नौकरी से भी निकालना चाहता है। तो यही वाक़यात हैं जो आहिस्ता आहिस्ता बढ़ते चले जाते हैं अगर इनका वक्त इलाज ना हो। बस इसका इलाज सिवाए दुआ के और कुछ नहीं है। अल्लाह ताला से अपना ताल्लुक़ मज़बूत किए बग़ैर कोई नहीं इन हालात से बच सकता। अल्लाह ताला का जब ये ऐलान है कि मेरी तरफ़ तुम खालिस होकर आओ, मैं तुम्हारी पुकार और दुआएं सुनूंगा, तो फिर इस ज़रिए को हमें अपनी तमाम तर सलाहियतों के साथ इस्तेमाल करना चाहिए। बस जब हीले सब जाते रहें तो एक हजरत तवाब वाली हालत पैदा हमें करनी पड़ेगी, इसके बगैर गुजारा नहीं। हम इन मुश्किलात और इम्तिहानों से इसके बगैर निकल नहीं सकते। फिर से मुसलमानों की हालत या अहमदियों की हालत का ही सवाल नहीं है, बल्कि पूरी दुनिया के हालात ऐसे हो रहे हैं जो दुनिया खुदा ताला की नाराज़गी और अपनी तबाही की तरफ बढ़ रही है। बड़ी ताकतें इस वक्त तो मुसलमानों को आपस में लड़ा रही हैं, और जैसा कि मैं कई सालों से कह रहा हूँ कि मुसलमान इनके हाथों में बेवकूफ़ बनकर अपनी ताकत को कमज़ोर कर रहे हैं, अपने मुल्कों की तरक्की को कई दहाइयाँ पीछे ले जा चुके हैं। इस वक्त जो अमेरिका का मंसूबा नज़र आ रहा है वो बड़ा ख़तरनाक है। शाम में जंग के ऐसे हालात पैदा किए जा रहे हैं और किए जाएंगे मज़ीद कि ईरान की मदद शाम को पहुँचे बराए रास्त। हो सकता है ईरान फिर ऐसे हालत में फ़ौजें भेज दे, और फिर अमेरिका और इसराइल ईरान से अपनी दुश्मनी निकालेंगे और बराए रास्त फिर ईरान से जंग शुरू हो जाएगी। और बदकिस्मती से सऊदी अरब की हुकूमत भी इनका साथ देगी, बज़ाहिर यही नज़र आ रहा है। और बड़ी हिकमत से इस्लाम के ख़िलाफ़ जो बुग़्ज़ व कीना है, मुसलमान ममालिक को कमज़ोर करने की कोशिश है, उस पर ये ताकतें अमल दरामद कर रही हैं और करेंगी।
लेकिन ये जंग फिर महदूद नहीं रहेगी। रूस भी दूसरे फरीक की हिमायत में जंग में खुलकर आ जाएगा, जिसका वक्तन फ़वक्तन वो इजहार करता भी रहता है। एक आलमी जंग की शक्ल बन सकती है, यही तजिया निगार अब कहने लगे हैं। और इस जंग नतीजे में अगर किसी मुसलमान मुल्क ने कोई पुराने अभी तक तरक्की की भी है, तो इस जंग के नतीजे में, जैसा कि मैंने पहले भी कहा, बाज़ मुल्क तो जा चुके हैं कई दहाइयाँ पीछे, दूसरे मुल्क भी कई दहाइयाँ पीछे चले जाएंगे, क्योंकि नुकसान मुसलमानों को होगा। इसी तरह कतर का मामला भी है, आजकल मुसलमानों को लड़ाने के लिए एक और कोशिश है। दहशतगर्दी के खात्मे से ज़्यादा ये बात नज़र आती है कि फ़िरकावारियत की वजह से एक हसद पैदा हुई हुई है, और दौलत को हासिल करने की भी एक कोशिश है, और अपने ज़ेरे नगीन रखने की भी कोशिश है। अमेरिका ने पहले तो सऊदी अरब को कहा था कि बेशक कतर पर पाबंदियाँ लगा दो, यही मीडिया में ज़्यादातर जिक्र आ रहा है कि सदर अमेरिका के दौरे के बाद, अमेरिका की इजाज़त मिलने के बाद कतर के ख़िलाफ़ ये इकदाम किए गए हैं। अब जब ये सब कुछ हो गया तो अमेरिका की हुकूमत ये कहती है कि सऊदी अरब और उसके इत्तेहादी सुलह के लिए बड़ी सख्त शरायत रख रहे हैं, इनको नरम रवैया दिखाना चाहिए। अब कतर पे भी हाथ रखना शुरू कर दिया, और ये जाहिर करने के लिए कि हम तो बिल्कुल न्यूट्रल हैं इस बारे में। मुसलमान ममालिक को समझ नहीं आ रही कि मुसलमानों के खिलाफ एक साजिश की जा रही है, बल्कि इस्लाम के ख़िलाफ़ एक साजिश की जा रही है, और हमें इससे बचना चाहिए। फिर सिर्फ मिडिल ईस्ट या अरब ममालिक का ही मामला नहीं है कि जैसे जंग के शोले भड़क सकते हैं, अमेरिका और कोरिया का भी तनाव हर आने वाले दिन में बढ़ रहा है, और दुनिया के हालात पर नज़र रखने वाले और तबसरा करने वाले इस बात का खुलकर इजहार कर रहे हैं कि अमेरिका का मामूली सा भी हथियारों का इस्तेमाल या सख्ती का रवैया, या कोरिया की तरफ से हथियार का इस्तेमाल, चाहे वो बग़ैर नुकसान पहुंचाए डराने के लिए ही हो, उस खित्ते में बदतरीन जंग पर मुंतज होगा। बस बड़े खौफनाक हालात हैं दुनिया के। चीन को कोरिया का हमायती है, लेकिन वो भी हालात की संगीनी और जंग के खौफनाक नतज को महसूस करते हुए कोरिया को समझाने की कोशिश कर रहा है, और अमेरिका को भी समझाने की कोशिश कर रहा है। फिर नई जाते हैं, इंसानों ने अपने रबतों के लिए, अपने रिकॉर्ड रखने के लिए, अपने मुआशी और दूसरे निज़ाम चलाने के लिए बड़ी आसानियाँ पैदा की हैं। कंप्यूटर ने बहुत से कामों को संभाल लिया, लेकिन यही ईजाद दुनिया की तबाही का भी ज़रिया बन सकती है। आजकल बार बार कभी किसी ख़ास मुल्क में और कभी पूरी दुनिया में साइबर अटैक हो रहे हैं, सारा निज़ाम इससे धर्म भरम हो जाता है। यहाँ कभी NHS का निज़ाम धर्म भरम हो गया, एयरपोर्ट्स का निज़ाम धर्म भरम हो गया, जंगी आलात के इस्तेमाल और जंगों की वजह बनने में भी ये साइबर हमले जो हैं खौफनाक किरदार अदा कर सकते हैं और तबाही ला सकते हैं। चुनांचे नेटो के एक नुमाइंदे ने ये वादे किया है कि नेटो पर ये दुनिया के हसास मामलात में कहीं भी ये साइबर हमला हो गया तो एक तबाहकुन जंग का बायस बन सकता है, और मज़ीद हम इस किस्म का हमला बर्दाश्त नहीं कर सकते, ये वार्निंग को दे चुके हैं।
बस दुनिया तो अपनी तबाही के खुद सामान कर रही है और समझते हैं कि दुनियादारों की तरक्की उनकी हिफाजत की जामन है, जबकि ये इनकी तबाही की वजह बन सकती है। और फिर दुनियादार सरबराहान हुकूमत अपने मफादात के लिए बिल्कुल लापरवाह हो गए, ख़ास तौर पर जब दुनिया की सबसे बड़ी ज़ाहरी ताकत का सदर अपने हॉल में बैठकर हवाई बातें करके समझता हो कि दुनिया मेरे कहने के मुताबिक चलेगी, तो फिर उसकी ये बातें हालात को मज़ीद बिगाड़ने वाला बना रही हैं। एक बात तो इससे ज़ाहिर है कि ये अपने तकब्बुर की वजह से, अपने हर मुखालिफ और मुसलमानों से नफ़रत की वजह से मुसलमानों को ख़त्म करने पर तुला बैठा हुआ है, अपने मुखालफीन को किस कोई भी हो ख़त्म करने पर तुला बैठा है, और इस बात से लापरवाह है कि दुनिया में मुख्तलिफ वजूहात से जो हालात पैदा हो रहे हैं इसके खौफनाक नतायज से वो भी महफूज नहीं रहेगा। मुसलमानों की बदकिस्मती है कि जो जगह मरकज़ इस्लाम है वहाँ के बादशाह भी ईमानदार नहीं और अपने मफादात और इलाके में अपनी बड़ाई मनवाने के लिए गैर मुसलमानों की गोद में गिरकर इस्लाम को कमज़ोर कर रहे हैं, जैसे कि मैंने जिक्र किया है कि सऊदी हुकूमत का यही हाल है। मुसलमान सरबराहान जो हैं हुकूमतों के, वो भी अमूमी तौर पर अपने अवाम पर ज़ुल्म करके अवाम की एक बड़ी तादाद को अपने ख़िलाफ़ कर चुके हैं, और फिर हुकूमतों को मुस्तकम करने के लिए मज़ीद ज़ुल्म करते चले जा रहे हैं। यही हाल सीरिया में है, यही हाल इराक़ में है, या दूसरे मुल्कों में होता है, हो रहा है कुछ हद तक, और ये समझते हैं कि इन बातों से ये मसाइल का हल कर लेंगे, और समझते नहीं कि इसका हल वही है जो आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया है, जो मसीह माऊद और मेहदी माऊद को मानने में ही है। हम अहमदी कमज़ोर हैं, हमारे पास कोई ताकत नहीं है, हमारे पास दौलत नहीं है, हमारे पास हुकूमत नहीं है, लेकिन हम खुशकिस्मत हैं कि हमने आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशाद के मुताबिक आने वाले मसीह मेहदी को मान लिया, जिससे अब दुनिया का अमन और सलामती वाबस्ता है, और ये कायम होगा हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के बताए हुए तरीक़ के मुताबिक अमल करने से। दुनिया अगर जंगों की तबाही और बर्बादी से बच सकती है तो सिर्फ एक ही ज़रिए से बच सकती है, और वो है हर अहमदी की एक दर्द के साथ इन तबाहियों से इंसानियत को बचाने के लिए दुआ। आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मौके पर फरमाया कि दुआ ऐसी मुसीबत से बचाने के लिए भी फ़ायदा देती है जो नाजल हो चुकी हो, और ऐसी मुसीबत के बारे में भी जो अभी नाजल ना हुई हो। बस फरमाया कि बस ए अल्लाह के बंदो, दुआ को अपने ऊपर लाजिम कर लो। बस आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशाद के मुताबिक हमें दुआओं पर बहुत ज़ोर देना चाहिए। आज हर अहमदी का फ़र्ज़ है कि दुनिया में बसने वाले इंसानों के दर्द को महसूस करते हुए, उन आने वाली तकलीफ़ों और मुसीबतों को महसूस करते हुए जो अभी उन पर नहीं आई और जिनका उनको एहसास भी नहीं है, हुकूमतें और एक तबका तो अपने मकासद के लिए ऐसी हरकतें कर रहा है, लेकिन लाखों करोड़ों मासूम दुनिया में हैं, उन मुल्कों में हैं, जिनको पता भी नहीं कि उनके साथ क्या होने वाला है और क्या हो रहा है, और वो
बेजर और मासूम है, बेजरर और मासूम है, इनके लिए हमारा फ़र्ज़ है कि दुआ करें। ये लोग जो दुनियादार हैं वो भी समझते हैं कि हम दुनिया, जैसा कि मैंने कहा कि दुनियावी हसारों में रहकर इन असरात से महफूज रहेंगे, लेकिन नहीं समझते कि आफात और तबाही बड़ी तेज़ी से बढ़ रही हैं। आज ग़ुलामान मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम का ही फ़र्ज़ है कि जहाँ अपने लिए दुआ करें कि अल्लाह ताला उनको दीन पर कायम और मज़बूत रखे, अल्लाह ताला से ताल्लुक़ और दुआओं की तरफ तवज्जो में उन्हें बढ़ाता रहे, उनकी परेशानी और मुश्किलात को दूर फरमाए। वहाँ मुस्लिम उम्मा के लिए भी दुआ करें, अल्लाह ताला उन्हें भी अकल दे कि वो अपने मुकाम को समझें, अपनी ज़िम्मेदारियों को समझें। गैरों और इस्लाम मुखालिफ ताकतों की झोली में ना गिरें। अल्लाह ताला ने उनकी सलामती और उनकी तरक्की के लिए अपने जिस फरिश्तादे को भेजा है वो उसे मानने वाले हों। इसी तरह एक दर्द के साथ इंसानियत को तबाही से बचाने के लिए भी दुआ करें, जंगों के टलने के लिए दुआ करें। दुआओं और सदक़ा से बलाएँ टल जाती हैं। अगर इस्लाह की तरफ दुनिया मायल हो जाए तो ये जंगें टल भी सकती हैं। हम इस बात पर खुश नहीं हैं कि दुनिया का एक हिस्सा तबाह हो और फिर बाकी दुनिया को अकल आए और वो खुदा ताला की तरफ झुकें और आने वाले को माने। बल्कि हम तो इस बात पे खुश हैं और कोशिश करते हैं और दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला किसी को भी उसके बद अमाल की वजह से तबाही में न डाले और दुनिया को अकल दे कि वो बद अंजाम से बचें। जहाँ मसीह मौऊद के ग़ुलामों का ये काम है कि इस पैगाम को आम करें कि आफियत का हिसार अब मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के साथ जुड़ने से ही होगा, से हासिल हो सकता है या जुड़ने में ही है, वहाँ हम उनके लिए दुआएं भी करें। इस यकीन के साथ दुआएं करें कि अल्लाह ताला करे कि हमारी दुआओं से इनको अकल भी आ जाए और अल्लाह ताला उनको तबाही के गड्ढे उसमें गिरने से बचा भी ले। अल्लाह ताला हमें तौफीक दे कि हम अपने इस मिशन को पूरा करने वाले हों जो कि हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम लेकर आए थे, कि दुनिया को आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के झंडे तले लेकर आना है और इसके लिए अपनी तमाम तर सलाहियतों और कोशिशों को भी अमल में लाएं और दुआओं के भी इंतहा करें कि हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम का गलबा दुआओं के ज़रिए से होना है। आपको दुआ का हथियार दिया गया है। बस जैसा कि मैंने कहा, अब रमज़ान के बाद भी हमें अल्लाह ताला से पुख्ता ताल्लुक पैदा करते हुए दुआओं और इबादतों में आगे ही आगे कदम बढ़ाने चाहिए। अल्लाह ताला हमें इसकी तौफीक अता फरमाए। हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि दुआ बड़ी दौलत और ताकत है और कुरान शरीफ में जा बजा इसकी तरगीब दी है और ऐसे लोगों के हालात भी बताए हैं जिन्होंने दुआ के ज़रिए से मुश्किलात से निजात पाई। फरमाया कि अम्बिया अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी की जड़ और इनकी कामयाबियों का असल और सच्चा ज़रिया यही दुआ है। फरमाया, पस मैं नसीहत करता हूँ कि अपनी ईमानी और अमली ताकतों को बढ़ाने के वास्ते दुआओं में लगे रहो। दुआओं के ज़रिए से ऐसी तब्दीली होगी जो खुदा ताला के फ़ज़ल से खात्मा बिलखैर हो जाएगा। अल्लाह ताला हम सब का खात्मा बिलखैर करे और हम कभी शैतान की झोली में गिरने वाले ना हों और अल्लाह ताला और उसके रसूल के हुक्मों के मुताबिक अपनी ज़िंदगियाँ गुजारने वाले हों। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहू व नस्तईनुहू व नस्तग़फिरुहू
ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم وَلَذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرُ